बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये आपके सामने HP 640 G3 Core i5 7th जनरेशन, ठीक है। इस लैपटॉप में हम M2 256 GB कार्ड लगाएंगे, ठीक है। ये हमारे पास M2 256 GB का कार्ड। तो उसके लिए सबसे पहले हम इसका ये जो होल है इसको खोल लेंगे। खोलने के लिए पेचकस की मदद से आप इसको स्क्रू हैं इसमें इधर और इधर, ठीक है। इन सब को ओपन कर लेंगे। स्क्रू खोलने के बाद इसको यहाँ से ऐसे पकड़ के उठाएंगे, ऐसे खुल जाएगा। जैसे ही आप लैपटॉप का ये कवर ओपन करते हैं तो हमें ऐसे लगता है कि यहाँ पे M2 लगेगा, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है, इसमें यहाँ पे M2 नहीं लगता। इस लैपटॉप में ये ऑप्शन है कि या आप SSD लगा सकते हैं या M2 लगाएंगे, तो इसमें यहाँ पे M2 लगेगा। इस SSD को जब हम निकाल देंगे तो फिर यहाँ पे ये ऑप्शन है इसकी M2 की, ठीक है। इस जगह पे M2 नहीं लगेगा, ठीक है। तो अब हम इसको लगाते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये हमारे पास कार्ड है M2 का, इसको हम SSD की जगह पे लगा देंगे इस तरह से। लगाने के बाद एक स्क्रू ड्राइव इसमें लगेगा यहाँ पे, ठीक है। ये हमारा M2 इसमें जो है इंस्टॉल हो चुका है। अब इसकी मज़ीद बायोस में कोई सेटिंग नहीं है, जस्ट हम इसको लगाएंगे और इसमें विंडोज़ इंस्टॉल कर लेंगे। ठीक है, ये जो हमारा कार्ड है उसमें ये विंडोज़ रेडी है, ओके चल रहा है।